तो यार जैसा कि मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो में 2 ड्रॉप्स दिखाए थे और आप लोगों से पूछा था कि इनमें से कौन सा ड्रॉप्स मैं अपनी मुर्गी की आंख में डालूं। उसमें से एक मैंने पहले इस्तेमाल करके देखे थे, लेकिन मुर्गी को उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और जो दूसरा वाला ड्रॉप था ना, जो डब्बी के अंदर था, वो मैंने सुबह टाइम 2 कतरे और 2 कतरे रात टाइम मुर्गी की आंख में डाले थे और मुझे थोड़ी सी बेहतर लगी थी। इस वजह से आज मैं दोबारा इसकी आंख में कतरे डालने के लिए आया, लेकिन इसने आंख खोली नहीं। मुझे मजबूरन इसकी बंद आंख के ऊपर ही ड्रॉप्स डालने पड़े कि चलो कुछ ना कुछ तो ड्रॉप्स इसकी आंख में जाएंगे। और मैंने ज़्यादा जोर इस वजह से नहीं लगाया क्योंकि इसकी आंख भी स्वेल हुई है। मैंने कहा कोई और ही मसला ना बन जाए, इसलिए अब मैं इसको डॉक्टर के पास लेकर जाऊंगा, जैसे मैं अपनी फीमेल रैबिट को लेकर गया था। फिर मैं वापस नीचे चला गया। नीचे गया तो इनके लिए चावल पड़े हुए थे, वो मैं लेकर ऊपर आ गया। इनको आराम आराम से इधर चावल डाले, तो जैसे ही चावल डाल के मैं थोड़ा साइड पे हुए, दोनों आ गए और आते साथ ही इन्होंने चावल पर हल्ला बोल दिया।